भगवान कन्हैया ने बिहारी को बताओ तुम्हें कोई बीमारी नहीं है। बोली क्या बीमारी है? कन्हैया कहने लगे तुम्हें दिल की बीमारी और कोई बीमारी ना है। तो गोपिकाओं ने कहा राजा कन्हैया चाहे पैसा ले लो या रुपया ले लो, लेकिन मेरी इस बीमारी को जरूर खत्म करो। और बोली अरे रुपया ले लो पैसा ले लो,
कीर्तन करो हमारी माधव वेद बने रसिया माधव वेद बने हरि